नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मज़े में ना। तो मैं लेकर आया आज वीडियो में ये दिखाने वाला हूँ कि हेडफोन, अगर ईयरफोन है जो ओरिजिनल आप लेते हैं तो उसको यूज़ करने पे कैसा है प्रॉब्लम, को छोटा मोटा प्रॉब्लम रहने के बावजूद में आप फेंक देते हैं। तो ये मेरे पास है, उसमें ये बोट कंपनी का है। जो यहाँ पे देखिए आप, बोट कंपनी लिखा हुआ है, नाम भी देखिए। कैमरा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए पूरा बोट कंपनी का नाम लिखा हुआ है। यहाँ पे लोगों पे देखिए आप, बोट। ये देखिए। तो ये मैंने कुछ न्यू लिया था। तो इसमें कुछ एक कान जो रहता है, ये रह वो कुछ बंद है। तो उसको देखेंगे, खोलेंगे, या अंदर से कब कुछ भी हो सकता है, यहाँ से भी ख़राब हो सकता है, या अंदर से भी ख़राब हो सकता है। किस प्रकार का ख़राब होता है वो आज मैं रिपेयरिंग में पूरा दिखाऊंगा। वीडियो एंड तक देखें, वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है आपके लिए। अगर ऐसे ही आप वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन करें ताकि ऐसा ही वीडियो आपको देखने मिले। तो वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों, मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि अगर आपके पास कोई भी एयरफोन ऐसा प्रॉब्लम आए कोई भी कंपनी का, तो मुझे कमेंट में बता दीजिए, मैं आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दूँगा और आप मैं बता दूँगा कि ये प्रॉब्लम है। तो मैं अभी चेक कर रहा हूँ कि मुझे भी पता नहीं कि कौन सा जो मुझे प्रॉब्लम है। तो मैं वो चेक कर लेता हूँ। फ़ोन में, दूसरा फ़ोन मेरे पास है, तो उसमें पता चल जाएगा कि ये मुझे ख़राब है। तो मुझे भी फ़िलहाल मैं सर्च करता हूँ न्यू सॉन्ग। तो मैं कुछ हिंदी गाना जो है मैं वो इसको टेस्ट कर रहा हूँ कि इसमें कौन सा कान बज रहा है। तो ये सॉन्ग चल रहा है, देखिए। तो मुझे ये कान चालू है और ये कान वाला जो एयर रहता है जो बंद है। तो इसको खोल के देखूँगा, ये आसानी से खुल जाता है। यहाँ से जो इस भाग जो दिया हुआ है ये एकदम आसानी से खुल जाता है। तो मैं आपको खोल के दिखाऊंगा और वीडियो पूरा दिखाऊंगा आपको। तो ये और ऑटोमेटिक खुल जाता है, उसको कोई ज़्यादा लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, एकदम इजी खुल जाता है। तो मैं इसको खींचूंगा ना ऐसा, तो ये देखो ऑटोमेटिक खुल गया। हल्का सा प्रेस किया ना तो इसका सोल्डर वायर है जो है टूट गया है। तो ये चीज़ एक ध्यान रखें सोल्डर करते वक्त कि सोल्डर जो है ना, वायर इसमें दो ही दिया हुआ है, और जो वायर के अंदर आगे रहता है ना वो कलर में हुआ रहता है। तो उसको थोड़ा है ना हीट करके कलर निकाले, या माचिस से जलाए, किसी से थोड़ा आगे आगे जो है ना वो जलाए, और फिर उसको है ना रिसोल्डर करें। यहाँ से रिसोल्डर करने के बाद में आप थोड़ा पेस्ट लगा के यहाँ से है ना सोल्डर कर सकते हैं। तो मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, इसी प्रकार करने का है। ये थोड़ा यहाँ पे मैंने नेल पॉलिश लगा दे, पेस्ट, जो नेल पॉलिश भी बोल सकते हैं, हमारे में पेस्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये के और ये प्लस और माइनस, इसमें कुछ भी नहीं रहता। आप कोई भी सोल्डर मार सकते हैं, कोई भी वायर उसमें लगा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको बराबर बनाता हूँ। तो इसको है थोड़ा मैं ना इसको रिसोल्डर कर देता हूँ आगे। तो ये रिसोल्डर करेगा ना तो जो आगे का कलर रहता है ना वो आसानी से निकल जाएगा। ये देखो ये सोल्डर हो रहा है ना, ये देखिए हो गया। तो दोनों में थोड़ा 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 है ना घिसते रहोगे ना, ऑटोमेटिक ही वो छोड़ देगा और जो अपना सोल्डर आ रहता है वो चिपक जाएगा।
तो ये सोल्डर हो गया। सोल्डर होने के बाद में ये क्या ना, अंदर इन्हें एक गांठ मार देना है। कभी भी आप याद ध्यान रखें, अंदर जो है थोड़ा फोल्ड कर रखें, जो गांठ की तरह, उसको क्या बोलते हैं आप में भाषा में, मैं उसको बोलता हूँ एक गांठ बोलते हैं। और इसको इस तरह का, तो अगर आप खींचोगे ऐसे, इस तरह का वायर खींचेगा ना, तो भी उसमें टूटने का सवाल नहीं आएगा। और अभी मैं उसको चेक कर लेता हूँ कि ताकि जो मैं सोल्डर किया हूँ वो आवाज़ क्लियर आएगी नहीं आएगी। तो दोस्तों सॉन्ग जो है ना, आवाज़ एकदम क्लियर आ रही है, मैं सुन रहा हूँ। आप तक तो आवाज़ शायद तक नहीं पहुँचेगी, क्योंकि इसमें जो एयर स्पीकर है तो उसमें आपको आवाज़ नहीं आएगी। ये मैं रिसोल्डर कर दिया। इसको थोड़ा सा है ना फेविक्विक लगा देंगे, ताकि जो है ना खुलेगा नहीं। नहीं तो आप आसानी से इसको है ना आराम से, जो लूज मैंने खोल कर ट्राई किया ना, तो आराम से खुल जाएगा। तो हल्का सा फेविक्विक मारेगा ना तो कुछ भी। और फेविक्विक किस तरह का मारेगा, वो किसी के ऊपर लेके फेविक्विक मारे, डायरेक्ट इसके ऊपर फेविक्विक आपको नहीं मारने का है। मैं इस टूजर की सहायता से यहाँ पे फेविक्विक मारता हूँ। एक बूंद काफ़ी है। तो ये पूरा चिपक गया। तो दोस्तों ये रिपेयर हो चुका है। अगर आप ऐसे ही वीडियो देखने चाहते हो तो हमारा चैनल करें सब्सक्राइब, और भी ऐसे वीडियो आपको देखने को मिले।